पापा आवाज आ रही है? कहते हाँ बेटा बोल ना। मेरे को पापा यार हार गया मैं। देन ही रिप्लाइड कि देन ही सेड कि हेलो भाई साहब जाकिर से बात करा दो। मेरा जाकिर हारता नहीं है। देन ही सेड समथिंग कि यार सुन, मैं ना बहुत हारा हूं अपनी लाइफ में, इतना हारा हूं कि तेरे हिस्से का भी हारा हूं और मेरे हिस्से का भी हारा हूं। देखो तो जीतने के लिए पैदा किया, तू तो जीत ना, तू क्यों हार रहा है? तुझे कुछ नहीं हरा सकता।